न्यूयॉर्क, बोस्टन, कनेक्टिकट और हार्टफोर्ड इन दिनों शदीद बर्फानी तूफान की जद में हैं। मुख्तलिफ हादसात में 2 अफराद हलाक हो गए। मुतासिरा इलाकों में 4000 परवाजें मनसूख जबकि 5700 ताखीर का शिकार है। न्यूयॉर्क में 1 फीट और बोस्टन में 20 इंच तक बर्फ पड़ चुकी है। फिलाडेल्फिया से बोस्टन तक स्कूलों को बंद कर दिया गया। हुक्काम की जानिब से भारी मशीनरी की मदद से सड़कों से बर्फ हटाने का काम जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 50 मिलियन अमरीकी बर्फानी तूफान से मुतासिर होंगे। कनाडा में बर्फीली बारिश ने निजाम जिंदगी मुतासिर करके रख दिया। तारों पर बर्फ जमने की वजह से टोरंटो के बेशतर इलाकों में बिजली की सप्लाई भी मुअत्तल है।